मॉर्निंग, वेलकम टू माय चैनल, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो ऑफ कुंजल क्रिया। सो मैं आ गई हूँ फिर से और एक न्यू वीडियो लेके। और मेरे चैनल में बहुत सारे कुंजल क्रिया की वीडियोस अभी तक अगर आप लोगों ने नहीं देखे तो जाके वीडियोस चेक कर सकते हो। और ये वीडियो में भी आप लोग को देखने को मिलेगा कि मैं कैसे करती हूँ कुंजल क्रिया, और डिटेल्स वीडियो आप बोल सकते हैं। मेरे पिछले वीडियोस में आपको सब कुछ मिल जाएगा, कुंजल क्रिया क्या है, क्यों करते हैं, किन किन लोगों को कुंजल क्रिया नहीं करना है, कुंजल क्रिया के फायदे, और बिगनर लोग कैसे कुंजल क्रिया स्टार्ट कर सकते हैं, वो भी वीडियो बना हुआ है, आप लोग जाके देख सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी। पहले आपको जानना होगा कि कुंजल क्रिया क्या है। कुंजल क्रिया एक हाथ योगा का टेक्निक है, जो टेक्निक यूज करके हम अपनी बॉडी को रख सकते हैं क्लीन। और कुंजल क्रिया में हम लोग खुद से उल्टी करते हैं। सुबह खाली पेट में पानी पीना होता है, फिर हम लोग करते हैं उल्टी, और उल्टी जो निकलते हैं वो टॉक्सिन जितना होते हैं हम लोग की, वो सब कुछ बाहर आ जाते हैं। और वो टॉक्सिन रहते जैसे कि एसिडिटी, गैस वगैरह, कॉन्स्टिपेशन, एक कॉमन सा प्रॉब्लम है, हर घर में ये प्रॉब्लम होते हैं। और साथ में जो म्यूकस कॉफ बनते हैं हमारे शरीर में, वो प्रॉब्लम भी फेस करे तो कुंजल क्रिया स्टार्ट कर देना चाहिए। इसका फायदा बहुत है, सिर्फ लिवर किडनी लंग के लिए नहीं बल्कि पूरे बॉडी के लिए ये फायदेमंद है। और सब लोग कुंजल क्रिया नहीं कर सकते। किन किन लोगों को कुंजल क्रिया नहीं करना है? जो लोगों की स्टोमक अल्सर है, आपको अगर कोई सर्जरी हुआ है, हाई बीपी है, हाई बीपी लोग कर सकते हैं हफ्ते में एक बार या 15 डेज में एक बार कीजिए, और वो भी मैं बताऊंगी कि कैसे करना चाहिए। और जो लोगों की हर्निया की प्रॉब्लम है या हार्ट की प्रॉब्लम है, आपको अगर कोई सर्जरी हुआ है, पीरियड्स हुआ है, या प्रेग्नेंट लेडी हो, वो लोग मत कीजिए। बाकी सब लोग कर सकते हैं कुंजल क्रिया। और जो लोग फिट एंड फाइन है हफ्ते में एक बार कर सकते हैं। और जो लोगों की हाई बीपी या लो बीपी की प्रॉब्लम है वो लोग 15 डेज में एक बार कीजिए। और जो लोगों की कंस्टिपेशन, गैस, एसिडिटी ज्यादा बन रहा है, हफ्ते में 2 बार कीजिए। कुंजल क्रिया कैसे करना है आपको? सुबह खाली पेट में हम लोग करते हैं, और 2 लीटर पानी आपको चाहिए, 2 लीटर 1 चम्मच नमक मिला लेना है। और जो लोगों की हाई बीपी की प्रॉब्लम है वो लोग विदाउट सॉल्ट कीजिए, और नॉर्मल लोग 1 चम्मच नमक मिला के कर सकते हैं। और अगर कोई नमक का एलर्जी है तो विदाउट सॉल्ट भी कर सकते हैं, उसमें प्रॉब्लम नहीं है। सैलन वाटर एक बना लेना है, वार्म वाटर को पीना है, 2 लीटर पानी एक साथ पीना है। और जो लोग फर्स्ट है, बिगनर है, स्टार्ट कर रहे हैं, वो लोग 4 ग्लास पी के भी कर सकते हैं। लेकिन एक साथ अगर पीते हैं तो वो अच्छा रहता है, आपका इजीली वॉमिट बाहर आ जाते हैं, इसीलिए हम लोग एक साथ ही पानी पीते हैं। और जो लोग की प्रॉब्लम है वो लोग एक साथ पानी नहीं पी पाते हैं। तो बस यही है प्रोसेस। बिगनर के लिए वीडियो बना हुआ है, आप लोग जाके देख सकते हैं कि कैसे 4 ग्लास पानी पी के करना है। 2 लीटर पानी हम लोग आकाश में बैठ के पीते हैं। और कुंजल क्रिया करने से पहले हाथ को अच्छे से वॉश कर लेना है। नाखून कट होना चाहिए, क्योंकि कुंजल क्रिया करते समय इंडेक्स और मिडिल फिंगर यूज करते हैं, और नाखून रहने से हम लोग की थ्रोट में काट हो सकते हैं, तो इसीलिए नाखून अच्छे से काट होना चाहिए और हाथ को अच्छे से वॉश कर लेना है। कुंजल क्रिया करते समय जो पानी हम लोग पीते हैं वो पानी अगर आप का नहीं आते उल्टी के साथ तो टेंशन की बात नहीं। बहुत लोग की पानी पीने के बाद भी उल्टी नहीं आते। ये जो लोग की उल्टी नहीं आ रहे वो लोग ज्यादा फोर्स करते हैं, और ज्यादा फोर्स करने से कभी कभार आपका ब्लड भी निकल जाता है, और ब्लड देखने के बाद तो कुंजल क्रिया के नाम ही भूल जाते हैं, कुंजल क्रिया के नाम से ही डरते हैं। तो वो नहीं करना है। आप बस इंडेक्स और मिडिल फिंगर से थोड़ा सा प्रेस करना है। जब भी आपको नहीं आ रहे तो पानी पीने के बाद थोड़ा वर्क कीजिए, बॉडी को थोड़ा मूव करना है, तो आपका उल्टी ऑटोमेटिकली आ जाएगा। वो एक टेक्निक है। जो लोग की उल्टी नहीं आते वो टेक्निक यूज कर सकते हैं। तो चलिए अभी देखते हैं कुंजल क्रिया हम लोग कैसे करते हैं।
हाथ ब्रश कर लेना है और माउथ हाथ अच्छे से वॉश करना है। उसके बाद हम लोग शवासन में रहते हैं 20 या 30 मिनट्स तक। देन आपको ब्रेकफास्ट करना है। ब्रेकफास्ट में हम लोग लेते हैं घी का चीज़, क्योंकि कुंजल क्रिया करते समय आपका जो टॉक्सिन निकलते हैं उसके बाद कुछ दिक्कत होते हैं थ्रोट में, तो इसीलिए थोड़ा सा घी का चीज़ लेना चाहिए, ज़्यादा नहीं लेने से एसिडिटी का प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो चीज़ खिचड़ी दलिया। यही था आज की वीडियो पसंद आने से लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलेगा। और आप अगर मुझे फर्स्ट टाइम के लिए देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को कर देना सब्सक्राइब और साथ में जो घंटी है उसको भी बजा के जाना है, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपके पास सबसे पहले पहुंचे और आप सबसे पहले आके मेरी वीडियो वॉच कर सके। सो मिलती हूँ नेक्स्ट और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल।